जय हिंद दोस्तों। एक बहुत ही सैड न्यूज़ सामने आ रही है जो मैं आज कवर करूंगा। देखिए, ये जो न्यूज़ है ना किसी ऑफिशियल न्यूज़ आर्टिकल्स के थ्रू पब्लिश की गई है, ना किसी न्यूज़ चैनल के थ्रू पब्लिश की गई है। इस न्यूज़ को मेरा लाने का एक ही मोटिव है, जितनी भी सोशल मीडिया पर न्यूज़ सर्कुलेट हो रही हैं उन सब के रिलेटेड जो बातें हैं मैं आपके सामने रख पाऊँ। जो सब मैं बातें आपको इस वीडियो में बताऊंगा, कहीं ना कहीं मैंने रिपोर्ट्स के थ्रू जानने की कोशिश की है और वो बातें मैं अब आपके सामने रखूंगा। देखिए, दिल्ली से एक खबर आ रही है। एक राबिया सैफी नाम की सिविल डिफेंस ऑफिसर थी। 21 साल ही इनकी उम्र थी बस, और इनकी जो जॉब थी इनने 4 महीने पहले ही ज्वाइन की थी। 26 अगस्त को ये अपने घर पर नहीं पहुंचती हैं, जिस प्रकार जैसे कि ये रोज अपने घर पर टाइम से पहुंचती हैं, बट 26 अगस्त को इनको घर पहुंचने में बहुत देरी हो जाती है। ये पहुंचती नहीं है घर, एग्जैक्टली मैं आपको बताऊं तो इनके घर वाले बहुत टेंशन में आ जाते हैं। वो कॉल करते हैं, इनके ऑफिस पर भी जाते हैं, वो जहाँ पर इनकी पोस्टिंग थी उस वक्त। तो देखिए, वहाँ से उनको कोई रिप्लाई नहीं मिलता है। अब ये चारों तरफ कॉल कर लेते हैं। थोड़े समय बाद राबिया सैफी की डेड बॉडी मिलती है उनके घर वालों को। और देखिए, मैं आपको बताऊं, ये बताया गया है, लोगों का ये कहना है कि जिस बेदर्दी के साथ उस लड़की के साथ ये सब हुआ, क्या हुआ, 50 से ज़्यादा उसको चाकू मारे गए थे पूरी बॉडी पे। पूरी बॉडी के एक भी पार्ट ऐसा नहीं था जहाँ पर उसको चाकू से ना कुचला गया हो। इस वीडियो में मैं कहीं भी उस लड़की का आपको फोटो शेयर नहीं करूँगा, क्योंकि मैं पर्सनली ये मानता हूँ आप आवाज़ उठाइए, बट उस लड़की के घर वालों को पब्लिक मत करिए कि उनका जीना भी दुश्वार हो जाए। इस वीडियो में उस बेदर्दी के बारे में मैं आपको बता भी नहीं सकता हूँ। इसके बावजूद किसी भी न्यूज़ आर्टिकल्स के थ्रू, किसी भी न्यूज़ चैनल के थ्रू, और मैं आपको बताऊं किसी भी ऑफिशियल यूट्यूबर के थ्रू इस पर कोई भी रिएक्शन नहीं आया है। रिपोर्ट्स का ये कहना है कि एक लड़का था निज़ामुद्दीन, जो उसी जगह काम करता था जिस जगह ये राबिया सैफी काम करती थी, और रिपोर्ट्स का ये कहना है कि वो इनका हस्बैंड था। इन्होंने कुछ वक्त पहले शादी की थी एक साथ घर वालों के खिलाफ जाकर। इस पर इनके घर वालों का स्टेटमेंट आया है। इनकी माताजी का ये कहना है ये जो कुछ भी बोला गया है वो बिल्कुल ही गलत है। राबिया ऐसी बिल्कुल नहीं थी। वो जितनी भी बात थी अपनी माताजी के साथ शेयर करती थी। पुलिस ने बताया है कि निज़ामुद्दीन ने सरेंडर किया था, और बताया कि निज़ामुद्दीन और राबिया ने शादी की थी कुछ वक्त पहले, और अभी फ़िलहाल में आकर राबिया एक थर्ड पर्सन के साथ अटैच हो गई, किसी दूसरे व्यक्ति के साथ अटैच हो गई। तो इसी लड़ाई के सिलसिले में जो निज़ामुद्दीन है उसने राबिया का कत्ल कर दिया। बट आप इस बात को समझिए, इस वक्त जिस वक्त हम सोचते हैं अपनी कंट्री को डेवलप करने की, अपनी कंट्री को बूस्टअप करने की, उस वक्त हमारे घर की लड़की 12 बजे के बाद अपने घर से अकेले नहीं निकल सकती है। इस बात की मैं आपको श्योरिटी देता हूँ। कहीं ना कहीं उस लड़की को, उसके घर वालों को डर हमेशा लगा रहेगा कि वो सेफली जहाँ उसको जाना है पहुँची या नहीं पहुँची है। ये बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है जिस पर मैं आज बात कर रहा हूँ। घर वालों के द्वारा ये बोला गया है कि जो भी बातें, जो भी रिपोर्ट सामने आ रही हैं वो बिल्कुल एक तरफा गलत हैं। पुलिस के द्वारा जो भी बातें बताई जा रही हैं, निज़ामुद्दीन के द्वारा जो भी बातें बताई जा रही हैं वो गलत हैं। उनकी माताजी का ये कहना है कि राबिया उनके साथ सारी बातें शेयर करती थी। इसके साथ साथ मैं आपको बताऊं, एक कॉल रिकॉर्डिंग भी वायरल हो रही है। उस कॉल रिकॉर्डिंग में राबिया की कलीग हैं, उनकी माताजी से बात कर रही हैं। जिस वक्त उनको ढूंढा जा रहा था, शायद 26 अगस्त नाइट की ही वो वीडियो रिकॉर्डिंग है। तो ये सारी बातें मैंने आपको बताई जो अभी तक निकल कर आई हैं। और देखिए, मेरे पास अभी कोई ऐसी रिपोर्ट नहीं है। इस वक्त मैं इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ, हो सकता है मैं इस वीडियो को 1-2 दिन लेट अपलोड करूँ, बट जिस वक्त मैं इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ मैं आपको बताऊँ, मेरे पास अभी एक ऐसी कोई ऑफिशियल न्यूज़ नहीं है कि ये जो केस है वो रेप केस है। और जो भी बातें होंगी मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में वो आपको अपडेट करूँगा। अब आप ये समझिए किस बेदर्दी के साथ उस लड़की को ये सहना पड़ा होगा। देखिए, एक होती है सिंपल मौत, जो व्यक्ति आया उसने गोली मारी और सामने वाला मर गया। बट दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जिस प्रकार आपके बॉडी पार्ट्स को काटा जाता है, जो सब किया जाता है, कितना ज़्यादा हैवानियत भरा काम है ये। क्या लोगों के मन का जो मतलब उनके दिल नहीं है क्या, ये नहीं समझ में आता मुझे तो। अब जो भी कुछ था मैंने आपको बताया, बट आप दूसरी तरफ देखेंगे ये बढ़ता क्यों जा रहा है, इतनी अनसेफ्टी क्यों बढ़ती जा रही है, क्यों हम ऐसे कोई एक्शन नहीं ले पा रहे हैं इन सब चीज़ों के ऊपर
कि इतनी सेफ्टी हम प्रोवाइड करा सकें लड़कियों को कि वो कभी भी अपने घर से बाहर जा सकें। क्यों लोगों के दिल में ऐसा डर नहीं बैठ रहा है? क्यों वो रेप केसेस की नंबरिंग है वो बढ़ती ही जा रही है? छोटी छोटी बच्चियों के साथ रेप केसेस होना स्टार्ट हो चुके हैं। हम निर्भया कांड की बात करते हैं, कैंडल मार्च निकालते हैं। हमारे देश में क्या है, एक स्टेटस लगाया, 2-4 MLAs के स्टेटमेंट आए, 2-3 दिन मीडिया ने दिखाया, चौथे दिन सब खत्म। इस रीज़न से ये जो इशू है इतना बढ़ता जा रहा है। हम समझते हैं हमने स्टेटस लगा दे, हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी पूरी हो गई और इससे ज़्यादा हम क्या कर सकते हैं। बट हम कर सकते हैं। हम क्या कर सकते हैं वो सब आपके हाथों में है। ना किसी ऑफिशियल न्यूज़ आर्टिकल्स के थ्रू इस न्यूज़ को कवर किया गया है, ना किसी न्यूज़ चैनल के थ्रू। तो जो मुजरिम है उनके मन में डर ही कैसा बनेगा? जब उनको सज़ा दी जाती है तो इतनी शांति से सब कुछ हो जाता है कि 50% लोगों को तो पता ही नहीं चलता है किसको कहाँ कब फांसी हुई या किसको कब कहाँ पे सज़ा दी गई। सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि जिस भी मुजरिम को अगर वो मुजरिम साबित होता है तो उसको ऐसी सज़ा मिलनी चाहिए कि ऑल ओवर द इंडिया एडवर्टीजमेंट के थ्रू उसको पब्लिश किया जाए, हर व्यक्ति के कानों में उस खबर को पहुंचाया जाए कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के मन में डर बैठे कि अगर आप इस देश में ऐसे कांड करोगे तो आपको इतनी बड़ी सज़ा का भुगतान करना पड़ेगा, इतनी बड़ी सज़ा फेस करनी पड़ेगी। देखिए ये सब हमारी मेंटलिटी के ऊपर है। हम रोज़ न्यूज़ आर्टिकल पढ़ते हैं, अखबार पढ़ते हैं, रोज़ एक दुष्कर्म की घटना हमारे सामने आती है और हमारे लिए अब ये सब कुछ नॉर्मल हो चुका है। हमारा क्या है, न्यूज़ आर्टिकल खोले, अरे ये रेप केस हो गया, ओके, अरे बहुत गलत हो रहा है, बंद करा, अपने दोस्तों के साथ फैमिली के साथ फिर हम टाइम स्पेंड करने लग जाते हैं, भूल जाते हैं सब कुछ। हमको फिर उस 5 मिनट के बाद कुछ भी याद नहीं रहता है। बेसिकली मैं आपको बताऊं, हमारी जो कोर्ट की स्लो प्रोसेसिंग है वो बहुत ही ज़्यादा स्लो है। देखिए मैं मानता हूँ किसी भी बेगुनाह को सज़ा नहीं होनी चाहिए। आपने देखा था विष्णु तिवारी का केस, जो इनोसेंट थे और 20 साल की सज़ा वो काट कर आए थे। विष्णु तिवारी आप नहीं जानते होंगे, ज़्यादातर लोग तो सोशल मीडिया के थ्रू ही खबरों को देखते हैं और वो भूल भी जाते हैं बहुत जल्दी। और मैं विष्णु तिवारी की आपको बताऊं, 20 साल जो इनोसेंट थे और जेल काट कर आए थे, उनकी पूरी ज़िंदगी चेंज हो गई थी उन 20 सालों में। बट फिर भी हमको कुछ ऐसे रिजोल्यूशन लाने होंगे जिससे कि इन केसेस की जो स्पेशल केसेस आते हैं, ये क्राइम केसेस, और आप देखेंगे जितने भी रेप केसेस आते हैं, इनको जल्दी से जल्दी और एक्यूरेटली सॉल्व किया जाए कोर्ट के द्वारा, जिससे कि जल्दी से जल्दी फैसला आ सके। अब आप ये समझिए, पिछली ही साल आई थिंक हाथरस का जो कांड हुआ था उसमें अभी कोई फैसला निकल कर नहीं आया है। चार्जशीट दाखिल होती हैं और जो भी कुछ है वो आगे डिले होती जाती हैं। जो भी पक्ष है, जो भी बात है वो सामने रखी जाए, जो गलत है उसको गलत करार दिया जाए, जो सही है उसको सही करार दिया जाए, बट एट द एंड दिया तो जाए सही से सही और गलत को गलत। और अब मैं जो चौथा पॉइंट इस वीडियो में रख रहा हूँ, सबसे मेन पॉइंट है वो इस सब कारणों के बढ़ने का, वो है सॉफ्ट पॉर्न। आप देखिए जिस प्रकार हमारी बॉलीवुड इंडस्ट्री में वेब सीरीज़ बन रही हैं, उनमें जो सीन दिखाए जाते हैं, आप क्या समझते हैं? जिस प्रकार वेब सीरीज़ में सीन दिखाए जाते हैं वो लोगों की मेंटलिटी को एक तरफा इतनी बुरी तरीके से बदल रहे हैं, आप समझ भी नहीं सकते हैं। किसी देश को बर्बाद करना है तो उसके यूथ को बर्बाद कर दीजिए। जो काम कर रही हैं वेब सीरीज़, आप देखिए OTT प्लेटफॉर्म्स पर इतना गंदा कंटेंट पड़ा हुआ है। अगर आपको बर्बाद होना है तो बस आप वहाँ पर चले जाइए, अपने आप ही आप बर्बाद हो जाएंगे। एकता कपूर आती हैं, कुछ भी बनाती हैं, लोग उसको देखते हैं, बस हो गया काम, देश चल गया आगे। आपको समझना होगा सबसे ज़्यादा मेंटलिटी को चेंज करने की जो चीज़ है, जो कारण है, वो सॉफ्ट पॉर्न है। जब तक इस देश में स्ट्रिक्ट रूल नहीं आएंगे, ऐसी चीज़ें बंद नहीं होंगी, जब तक इस देश का कुछ नहीं हो सकता है। कभी भी कुछ भी दिखा दिया जाता है, लोग उसको देखते भी हैं, बहुत ही ज़्यादा वायरल होती हैं वो चीज़ें। तो अब वो टाइम है उन सब चीज़ों को चेंज करने का। आपको कहीं ना कहीं एकता कपूर को ये समझना होगा और जो भी डायरेक्टर प्रोड्यूसर हैं उनको ये समझना होगा कि इन गंदी गंदी चीज़ों को बनाकर ही आपको आगे नहीं बढ़ना है। इस देश के बारे में समझिए। आप तो अपने 4 बाउंसर्स के साथ चल रही हैं, बट समझिए उस लड़की की मजबूरी को जो इस देश में रह रही है।
आप उस यूथ के माइंड में क्या डाल रही हैं। वो आपकी वीडियो को देखता है, फिर वो क्या मेंटलिटी लेकर बाज़ार में निकलता है वो सबको पता है। और सबसे इम्पोर्टेंट तो इसके साथ साथ ये भी है, जो परवरिश है, किस प्रकार हम अपनी परवरिश करते हैं, किस प्रकार। देखिए जो ये केसेस आते हैं हमारे सामने, करता तो कोई इंसान ही है ना, कोई दूसरे ग्रह से तो कोई व्यक्ति आ नहीं रहा है। कहीं ना कहीं उसके घर वालों की परवरिश ही इस सब चीज़ों। मेन रीज़न यही है, हम अपने इतिहास को ही नहीं पढ़ते हैं। जिस प्रकार हमारे इतिहास में पढ़ाया जाता था सीता माता के बारे में, जिस प्रकार हमारे इतिहास में पढ़ाया जाता था महाभारत के बारे में, एक स्त्री का अपमान करने पे कितनी बड़ी महाभारत होती है, उस पे हम गौर ही नहीं कर रहे हैं, तो हम कहाँ से एक स्त्री का सम्मान करना सीखेंगे। तो ऐसा सब कुछ तो होना ही है। आप समझ सकते हैं मेरा कहने का क्या मतलब था। अगर मैं आपको बताऊं, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो की एक रिपोर्ट के अनुसार, जो कि 2019 में आई थी, तो हर 16 मिनट में एक औरत के साथ रेप होता है। और ये ना केवल हमारी कंट्री की बात है, ऑल ओवर द वर्ल्ड हर कंट्री को ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। आपको बताऊं, अकॉर्डिंग टू नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 2015-16 की रिपोर्ट के अनुसार 99.1% ऐसे केसेस जो रिपोर्ट भी नहीं होते हैं। तो आप समझ सकते हैं कितनी बुरी स्थिति बन चुकी है, किस प्रकार ये रेप के केसेस हैं और जो अनसेफ्टी के केसेस हैं वो बढ़ते ही जा रहे हैं। और उनका ये मेन रीज़न है कि राबिया सैफी की जो बात थी मैंने रिपोर्ट्स के थ्रू आपको बताई, और जो भी कुछ अपडेट होंगी मैं आपको ज़रूर वीडियोस के थ्रू बताने की कोशिश करूँगा। पर हाँ, प्रेजेंट में मेरे पास जितनी रिपोर्ट्स थी, जो रिपोर्ट्स कहती हैं वो मैंने आपको आपके सामने रख दिया है। और जिन रीज़न्स पर आज हमने बात की है, अब ये आपको सोचना है, आपको समझना है कि वो रीज़न्स राइट हैं या रॉन्ग हैं। इस बारे में आप ज़रूर सोचिए, ज़रूर। और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आज मुझे ज़रूर बताइए कब तक हम जैसे यूट्यूबर्स को इन टॉपिक्स पर वीडियो बनानी पड़ेगी। क्यों ये टॉपिक राइज होते हैं, ये टॉपिक ही क्यों उठते हैं, ऐसा होता ही क्यों है। बहुत से टॉपिक हैं वीडियो बनाने के लिए, आपको ये समझना होगा। अब आप वो समय आ चुका है, आपको कोई एक्शन लेना है। अब आप ये मत समझना कि मैंने ये वीडियो बनाई है बस अपने व्यू बढ़ाने के लिए, मेरा कोई मोटिव नहीं है। आपको समझाना मेरा मोटिव है। सोशल मीडिया के बारे में मैं आपको बताऊं, आज मैंने समझा सोशल मीडिया की क्या पावर है। अगर आप देखेंगे तो अलग जगह अलग अलग पावर है सोशल मीडिया की। सोशल मीडिया फालतू की बातों को वायरल करता है, साथ ही साथ राबिया सैफी जैसे केसेस को भी अराइज करता है। अनसेफ्टी किस प्रकार फैली हुई है हमारे देश में एक लड़की को लेकर, एक औरत को लेकर, वो भी बताता है सोशल मीडिया। तो अब आपको समझना है दोस्तों, ये वीडियो मजाक नहीं है, आप समझिए इस बात को। बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक था ये जो मैंने कवर किया है। अगर आपको लगता है कि मेरी जो इन्फॉर्मेशन अच्छी है, आपको लगता है कि ये जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके काम की है, प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करिए। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये बताइए कि ये सब जो चेंजेस हैं ना वो आपको ही लाने हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करिए। और आज मैं आपसे नहीं बोलूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए या कुछ, पर मैं ये चाहता हूँ कि दिल से जो गलत है उसको गलत प्रूव किया जाए और जो सही है उसको उसका हक मिलना ही चाहिए। जय हिंद, जय भारत।